गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू क्लास 11th स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर स्कूल्स यूट्यूब चैनल। हियर वी हैव डिस्कस द सेकेंड चैप्टर रिलेशन एंड फंक्शन एक्सरसाइज 2.1। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट व्हाट इज कार्टेशियन प्रोडक्ट फॉर टू नॉन एम्प्टी सेट ए एंड बी। We have first element and second element is related to both the sets, that is called ordered pair, is known as Cartesian product. Now we have, let's start exercise 2.1 question first. If it is given that if x by 3 plus 1, x by 3 plus 1 comma y minus 2 by 3, y minus 2 by 3 is equals to 5 by 3 and 1 by 3, 5 by 3 comma 1 by 3. Since both are equal, this is known as ordered pair. First element comma second element, first element comma second element. If both are equal, then first element is equals to first and second element is equals to second. So we can write x upon 3 plus 1 is equals to 5 upon 3. On solving, we get x by 3 equals to 5 by 3 minus 1, x equals to 2. And second element, y minus 2 by 3, equals to 1 by 3. On solving this, we get y equals to 1. So this is the value, x equals to 2 and y is equals to 1. Now we have second question. If the set A has 3 elements and set B has 3 element also, given 3, 4, 5, question 2, it means the cardinal number of A is given 3, while B set, whole set is given that 3, 4, 5, 3 elements are in set B. Then we have to find the number of elements in A Cartesian B. That is called cardinal number of A Cartesian B. So as you know, the cardinal number is the number of elements in a particular set. If number of element in A is 3, it means cardinal number of A is 3, it means in set A we have 3 elements. As you can see, in B we have already 3 element, that is 3, 4, 5. So cardinal number of B is equals to also 3. Now we have to find the number of elements in A Cartesian B. A Cartesian B, that is equals to cardinal number of A multiplying by cardinal number of B, that is 3 into 3. So we have 9 elements in A Cartesian B, that is also called cardinal number of A Cartesian B. So this is first and second question. Now we have question number third. If g equals to 7, 8, g is equals to 7, 8, two elements having g, and h equals to 5, 4, 2, h is equals to 5, 4, and 2, then we have to find g Cartesian h and h Cartesian g. The order is very important in this question. We have g Cartesian h. Now look at here, g Cartesian h is equals to, since we have to find g Cartesian h, so the first element is always from g and second is h. Now suppose first element is 7, then second element will be 5, 7 comma 5, first element is 7, second element 4, first is 7, second 2. तो आपने देखा, हमने आपको कहा कि फर्स्ट एलिमेंट हमेशा जी का होगा और सेकेंड
एच का होगा क्योंकि हम जी कार्टेशियन एच फाइंड कर रहे हैं, तो 7 5 7 4 7 2। अब 7 से तो कंप्लीट हो गया, अब बारी आती है 8 की, तो यहां पे आ जाएगा 8 5 8 4 एंड 8 2। तो बस ये हमारे पास क्या बन गया, जी कार्टेशियन एच। अब सेकेंड पार्ट में क्या पूछ रहा है, एच कार्टेशियन जी। देखिए आपका कंफ्यूजन कुछ दूर होगा यहाँ पे से, एच कार्टेशियन जी जब पूछ रहा है, अब फर्स्ट एलिमेंट हमेशा एच को बिलोंग करना चाहिए, दैट इज 5, तो ये आएगा 5 कॉमा 7, देन 5 कॉमा 8, देन अब 5 का तो कंप्लीट हो गया, दो ही एलिमेंट से रिलेटेड होना था, नाउ 4 इज रिलेटेड टू 7, दैट इज 4 कॉमा 7, 4 कॉमा 8 8, एंड देन 2 कॉमा 7 एंड 2 कॉमा 8। तो ये हमारे पास एच कार्टेशियन जी होगा। यू कैन सी कि इसके जो फर्स्ट एलिमेंट है वो हमेशा बिलोंग कर रहे होंगे एच को, क्योंकि एच हमने पहले लिखा हुआ है। जी कार्टेशियन एच और एच कार्टेशियन जी, ये दोनों इक्वल नहीं होते, ऐसा कभी नहीं कह सकते आप कि जी कार्टेशियन एच इक्वल होगा एच कार्टेशियन जी के, ऐसा कभी नहीं होता है, इट डज नॉट इक्वल होते हैं। यहाँ पे ऑर्डर मायने रखता है, 5.7 और 7.5 दोनों अलग चीजें हैं, इस बात को समझ के चलिएगा आप। क्वेश्चन थर्ड ये रहा आपका, ना क्वेश्चन नंबर 4, स्टेट वेदर ईच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट आर ट्रू और फॉल्स, इफ द स्टेटमेंट इज फॉल्स रीराइट द गिवन स्टेटमेंट करेक्टली, वी हैव टू करेक्ट इफ द स्टेटमेंट इज फॉल्स। नाउ फर्स्ट पार्ट इज इफ पी इक्वल्स टू एम एन क्यू इक्वल्स टू एन एम, क्वेश्चन 4 फर्स्ट पार्ट पी इक्वल्स टू, वी हैव पी इक्वल्स टू एम एन एंड क्यू इक्वल्स टू एन एन, देन पी कार्टेशियन क्यू इक्वल्स टू एम एन एन एम। Now it is given that P Cartesian Q equals to M N and N M। सबसे पहली बात हमने यहां पे किया, देखें इसके अंदर दो एलिमेंट थे, इसके अंदर तीन एलिमेंट थे, 2 3 6, टोटल कार्टेशियन के अंदर 6 एलिमेंट होने चाहिए, 1 2 3 4 5 6, वेदर जी कार्टेशियन एच और एच कार्टेशियन जी, 1 2 3 4 5 6। सबसे पहली बात समझ रहे हैं आप, हमने आई थिंक सेकेंड क्वेश्चन में भी ऐसा किया है, यस सेकेंड क्वेश्चन में भी ये बात आई थी। अब यहाँ पे देखें, पी के अंदर दो एलिमेंट है, क्यू के अंदर भी दो एलिमेंट है, तो पी कार्टेशियन क्यू के अंदर 2 2 4 एलिमेंट होने चाहिए थे, लेकिन यहाँ पे सिर्फ 2 एलिमेंट दिया है, तो जाहिर सी बात है हमको स्टेटमेंट देखने से ही फॉल्स पता लग रहा है। अब अगर ये फॉल्स है हम लिखेंगे इसे, तो फिर ट्रू क्या होगा, ठीक है, करेक्टेड जो हो जाएगा वो कैसे हो जाएगा, पी कार्टेशियन क्यू हमको स्वयं बनाना पड़ेगा, तो हम फर्स्ट एलिमेंट इसके फर्स्ट के साथ आएगा एम एन, फिर एम एम, देन एन एन एंड लास्ट एन एन। इसने क्या किया था, इसने ये दोनों छोड़ दिए थे एम एम और एन एन, इसलिए फॉल्स हो गए, इसमें एम एम और एन एन भी आने चाहिए थे, तो ये इसका करेक्ट वर्जन होगा। नेक्स्ट देखेंगे, हमको सिर्फ उसको करेक्ट करना है जो फॉल्स है, जो ट्रू है उसको नहीं छेड़ना। नेक्स्ट वाला देखेंगे, इफ ए एंड बी आर नॉन एम्प्टी सेट्स, देन ए कार्टेशियन बी इज अ नॉन एम्प्टी सेट ऑफ ऑर्डर पेयर एक्स कॉमा वाई, सो दैट एक्स इज बिलोंग्स टू ए एंड वाई इज बिलोंग्स टू बी। यही कार्टेशियन प्रोडक्ट का डेफिनेशन होता है, ये स्टेटमेंट ट्रू होगा। सेकेंड पार्ट है, स्टेटमेंट ट्रू है, इसलिए हमें वहां पे कुछ नहीं करना। आप समझ रहे हैं उसने क्या कहा था, ए एंड बी आर नॉन एम्प्टी सेट्स, ए कार्टेशियन बी इज अ नॉन एम्प्टी सेट, तो ए कार्टेशियन बी भी नॉन एम्प्टी सेट होगा। अगर ए और बी हमारे पास कोई दो सेट दिए हैं, इफ ए इज नॉन एम्प्टी बट बी इज एम्प्टी सेट, देन ए कार्टेशियन बी इज ऑलवेज एम्प्टी सेट, माइंड इट। अब यहां पे क्या कहा था, ए एंड बी आर नॉन एम्प्टी सेट, उसमें समथिंग एलिमेंट है तो नॉन एम्प्टी है, then a cartesian b is non empty, तो a cartesian b भी non empty होगा, it's okay, no problem at all।
सेट ऑफ ऑर्डर पेयर ऐसे होते हैं कि ऑर्डर पेयर एक्स कॉमा वाई सच दैट एक्स इज बिलोंग्स टू ए वाई इज बिलोंग्स टू बी, एक्स इज बिलोंग्स टू ए एंड वाई इज बिलोंग्स टू बी, जबकि हम ए कार्टेशियन बी फाइंड कर रहे हो तो इसके लिए जो एलिमेंट बनेंगे वो कैसे बन रहे हैं एक्स कॉमा वाई, तो बस ऐसे ही बनते हैं आपके पास, डेफिनेशन ले ही रहे हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट का कि फर्स्ट एलिमेंट इससे बिलोंग करना चाहिए, देखिए कर रहा है एक्स तो इसलिए एक्स पहले आया है, सेकेंड वाई बी को बिलोंग कर रहा है इसलिए बाद में आया, नो प्रॉब्लम एट ऑल, ट्रू स्टेटमेंट है तो हमको करेक्ट कुछ नहीं करना उसे, थर्ड पार्ट देखेंगे, इफ ए इक्वल्स टू 1 2 बी इज इक्वल्स टू 3 कॉमा 4 देन ए कार्टेशियन बी कार्टेशियन 5 सॉरी बी इंटरसेक्शन 5 5 होता हम चेक कर लेते हैं क्या आएगा, हम सॉल्व कर लेते हैं स्वयं से, ए कार्टेशियन बी इंटरसेक्शन 5 करना है तो सबसे पहली बात तो चलिए हम सॉल्व कर रहे हैं, बी इंटरसेक्शन 5 करेंगे तो बी कितना है 3,4, तो अगर हम बी इंटरसेक्शन 5 फाइंड करते हैं तो जाहिर सी बात है छोटा सेट आता, आपने पहले भी पढ़ा है सेट के अंदर इंटरसेक्शन यूनियन क्या होता, तो बी इंटरसेक्शन 5 हमेशा हमें क्या मिलेगा 5। अब हम ए का कार्टेशियन प्रोडक्ट कर रहे हैं बी इंटरसेक्शन 5 मतलब 5 के साथ, तो ये क्या हो जाएगा ए कार्टेशियन प्रोडक्ट 5, अब वही बात आ गई अभी जो हमने आपको कही थी अभी कि ये तो हमारे पास क्या है क्योंकि ए के अंदर समथिंग एलिमेंट है तो ये नॉन एम्प्टी सेट है, लेकिन फाई फाई का मतलब ही एम्प्टी सेट होता है, अगर हम कार्टेशियन प्रोडक्ट कर रहे हैं कभी तो हमेशा क्या आता है फाई आता है, और आप अगर क्वेश्चन में देखेंगे तो आपको ये फाई के इक्वल ही दिया है जो फाई के इक्वल आ रहा है, इसका मतलब ये कि आपके पास ट्रू स्टेटमेंट है, ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 4 तक कंप्लीट होता है, फिफ्थ क्वेश्चन देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है रिलेशन एंड फंक्शन आपके लिए क्लास 12th को भी देखते हुए, इसलिए आप ध्यान रखेंगे आगे रिलेशन इसी पे डिपेंड होगा और फंक्शन फिर रिलेशन के ऊपर डिपेंड होगा, इसीलिए आपको पहले सेट थ्योरी पढ़ाई गई क्योंकि वहीं से हम कार्टेशियन प्रोडक्ट पढ़ते हैं देन रिलेशन एंड देन फंक्शन, क्वेश्चन फिर तो देखिए तो इसने लिखा -1,1 ए एक सेट दिया जिसके दो एलिमेंट है -1,1 एंड वी हैव टू फाइंड ए कार्टेशियन ए कार्टेशियन ए, ट्रिपल प्रोडक्ट फाइंड करना हमको ए कार्टेशियन ए, तो देखिए कैसे करते हैं, पहले हम दो ऑर्डर पेयर फाइंड कर लेते हैं ए कार्टेशियन ए को, तो ए कार्टेशियन ए फाइंड करेंगे तो कैसे मिल रहा हो -1,1 कार्टेशियन -1,1 तो ये मिलेगा हमें -1 -1 देन -1,1 देन 1-1 एंड देन 1,1, तो ये तो हमको ए कार्टेशियन ए मिल गया, अगर हमको ट्रिपल प्रोडक्ट फाइंड करना तो ए कार्टेशियन ए, ये ए कार्टेशियन ए था, इसका मल्टीप्लिकेशन या कार्टेशियन प्रोडक्ट कह लीजिए हम फिर से करेंगे किसके साथ इन दो का, तो ये मिल गया हमको इस ए का, फिर से आपके पास यही है हम ले लेंगे इसको, तो ये तो पहले एजिटी जाएगा -1 -1 -1 1 -1 1 1 मल्टीप्लाई बाय फिर क्या ए, ये इन दोनों की जगह ये आया पूरा और इस ए की जगह आएगा आपके पास फिर से -1,1 तो अब मल्टीप्लाई कर लेंगे इसका -1 -1 और -1 पहले इसका दोनों के साथ फिर ऐसे ही सबका चलता रहेगा -1 -1 -1 देन -1 -1 एंड 1 तो इसका दोनों के साथ कंप्लीट हो गया, अब इसका दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो देखो कैसे होगा -1 1 एंड -1 -1 1 एंड -1 अगेन -1 1 एंड 1 और फिर इसका दोनों के साथ हो जाएगा तो 1 -1 -1 फिर 1 -1 और 1 अब इसका भी हो गया, अब लास्ट वाले का रह गया हमारा 1 1 का 1 1 1 1 और -1 और फिर से 1 1 1 1 एंड 1 तो यू कैन सी
ये कितने थे यहाँ पे, टू एलिमेंट थे, टू यहाँ, टू यहाँ, टू यहाँ, टू टू जा फोर टू जा एट, टोटल एट एलिमेंट्स आने चाहिए थे। हम चेक कर सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 तो हमारे पास टोटल कितने एलिमेंट्स आ गए यहाँ पे, एट एलिमेंट्स आ चुके हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ था आपका। नाउ वी हैव एक्सरसाइज 2.1, हमारे पास 10 क्वेश्चन है इसमें, हम 2.1 के क्वेश्चन नंबर फिफ्थ तक आपको कंप्लीट करवा चुके हैं। नेक्स्ट पार्ट इसका हमारा आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा, आप इसको कंप्लीट कर लीजिएगा। तो फर्स्ट चैप्टर ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, आप उसे कंप्लीट कर लीजिए। एनसीईआरटी के सारी एक्सरसाइज आपको करनी है उनकी, और आप जल्द ही इसको शुरू कर लें। इसका पीडीएफ भी, सारे नोट्स का पीडीएफ भी स्कूल की वेबसाइट पे है, आप वहाँ से उसको अपलोड कर सक डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ अपलोड हो रखा है। और आप एक्सरसाइज जल्दी से शुरू कर लें, 2.1 का क्वेश्चन नंबर 5th तक ये कंप्लीट होता है। थैंक यू, हैव अ ग्रेट डे।